वाओ गाइस, ये देखो पिंक कलर टॉय मारुति कार। देखो गाइस देखो। चलो गाइस इसको स्टार्ट करके और हम जाएंगे। चलो इसको स्टार्ट कर लेते हैं गाइस। चलो गाइस स्टार्ट कर लिए हम लोग। चलो इसको स्टार्ट करने के बाद ये चल रही है। वाओ वेरी नाइस। वाओ गाइस ये देखो जेसीबी यहाँ पर क्या कर रही है। वाओ जेसीबी यहाँ पर खुदाई कर रही है। चलो इसको खुदाई करके देखेंगे। वाह गाइस देखो। देखो गाइस देखो हम लोग खुदाई कर रही है। चलो जेसीबी के साइड में करते हैं हम लोग। देखो जेसीबी को साइड में कर दिया हूँ और मैं खुदाई करके देखता हूँ ये क्या है। वाह गाइस ये देखो हांस। वाह गाइस देखो हांस यहाँ पर अटक गया था। वेरी नाइस। देखो हांस को बचाया इस जेसीबी ने और मैं मदद कर दिया। गाइस देखो हांस के साथ उसके बच्चा भी पीठ में था। वेरी नाइस। देखो गाइस देखो। तो मैंने यहाँ पर आके मैंने देखा इस जेसीबी ने क्या खुदाई कर रही था। उसके बाद मैंने भी हांस को बचाया। वेरी नाइस। चैनल को सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब। देखो गाइस देखो यहाँ पर अटक गया था ये हांस। देखो इस मिट्टी के अंदर। तो देखो कितना बड़ा खाल है गाइस। देखो कितना बड़ा खाल और हाथ बहुत बड़ा है। उसके बावजूद भी इसने अटक गया था गाइस। देखो देखो गाइस देखो इस गड्ढे के अंदर हाथ ने अटक गया था गाइस। देखो देखो गाइस देखो। वेरी नाइस। देखो इस जेसीबी में मदद कर रहा था। उसके बाद मैंने मदद किया गाइस। देखो और मैं अब चला जाता हूँ। चलो मैं चला जाता हूँ अब भी।